Okay, students, now we are going to start with the new chapter, that is bank reconciliation statements. Okay, that is chapter number 15, and that is bank reconciliation statements. Okay, BRS. Now, bank reconciliation statement is basically we are having two different things. Okay, we have a cash book and we have a passbook. Cash book is being maintained by us, whereas passbook is being maintained by the bank. And it generally happens that certain transactions are being done by us, but they are not recorded in the passbook. Or certain transactions has happened in the passbook, but they are not done with us. Okay, we have not maintained record of that transaction in the cash book. As a result of which, there is mismatch between passbook and cash book for a particular month. Okay, during the year. So, in order to find out the discrepancies, that where we are lacking, how much extra amount is there in the passbook or cash book, whether it is outflow of the money or inflow of the money, that is being balanced with the help of bank reconciliation statements. Okay, so bank reconciliation statement help us in telling, having a tally of the transactions being done by the bank and the transactions being done by the individual concerned. Okay, so that is what a bank reconciliation statement is, and this is done on periodic basis. Okay, this is done on the periodic basis, means monthly basis. It is being done at the end of every month. This statement is being prepared to find out how much extra amount is being paid out of cash book but has not been paid out of bank in bank passbook, or how much extra amount is being recorded in the bank, means some direct transactions are there which has been credited into the bank, and then we have not maintained record of that in the cash book. So that is being compared, tallied, and the differences are being then balanced out. Okay, this is the total amount of money which we have not recorded in our books. Okay, that is being taken into then later on into the consideration. That is the basic purpose of preparing bank reconciliation statement. Okay, now in bank reconciliation statement, the important point which we have to understand is there are two books. One is cash book, another is passbook. Okay, debit side, and this is credit side. Okay, cash book and passbook. Debit of cash book is plus, whereas debit of passbook is minus. Credit of cash book is minus, whereas credit of passbook is, means when we are saying credited in the passbook, means in our account of passbook money has been deposited, added. When we say debited in the cash book, means money has been added in the cash book. When we say credited out of passbook, means out of cash book, means subtracted out of cash book. And when we say debited from the passbook, means हमारे account में से पैसा निकाल लिया गया है, उसे कहते हैं debited out of the passbook. Fine. So ये हमारे पास एक important aspect है जिसको हमें समझना है. हम इन दो aspects के basis पे आपको बताएंगे कि कौन से elements को हम add करते हैं या subtract करते हैं. Okay. For example, अब हमारे पास कुछ एलिमेंट्स हैं, हम उनका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे. ओके, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट.
Okay. Now, we are not going to discuss the various theory points in detail. We are going to discuss those theory points in the practical sense in this chapter. Okay. अब हमारे पास चार तरह के बैलेंसेज होते हैं बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट में. प्रैक्टिकली आपको चार बैलेंसेज दिए जाएंगे. ओके, क्या क्या होंगे? एक तो है डेबिट बैलेंस एज पर कैश बुक. ओके, फिर है क्रेडिट बैलेंस एज पर कैश बुक. फिर है डेबिट बैलेंस एज पर पासबुक. ओके, और ये है क्रेडिट बैलेंस एज पर पासबुक. अब पासबुक हम नहीं मेंटेन करते हैं. कौन मेंटेन करता है? बैंक. मगर हमारे पास एक बैंक स्टेटमेंट आती है जो आपके पास होती है, उसे हम पासबुक कहते हैं. अब हम उसे वर्चुअली, हम इस एलिमेंट, इस तरह के क्वेश्चंस को तो ऐसे करेंगे कि वर्चुअली हम उसे कंसीडर करेंगे कि हमारे पास है, तो हम उसमें कैसे ट्रीटमेंट करेंगे. कैशबुक तो हमारे पास ही होती है, बट पासबुक एक्चुअली हमारे पास नहीं होती है. हमारे पास बैंक स्टेटमेंट बुक होती है जिसे हम पासबुक बोलते हैं, और वो बैंक स्टेटमेंट बुक से हमें पता लगता है कि क्या क्या ट्रांजेक्शन्स हो चुकी हैं हमारे अकाउंट्स में. ओके, और हम एक बारी वर्चुअली कंसिडर कर लेते हैं कि ये हमारे पास है, हम मेंटेन कर रहे हैं. मगर एक्चुअली नहीं, वी अज्यूम दैट इट इज़ विद अस एंड वी आर मेंटेनिंग दी पासबुक विच इज़ एक्चुअली बीइंग मेंटेन बाय द बैंक. एंड विद दैट मेंटेनेंस ऑफ पासबुक वी अंडरस्टैंड द चेंजेस विच आर गोइंग टू हैपन इन द ट्रांजेक्शंस विच आर हैपनिंग बिटवीन कैशबुक एंड पासबुक. ओके जी, अब वो कैसे ट्रीट किए जाते हैं वो समझ रहे हैं हम. देखो, हमने पहले लिया है डेबिट बैलेंस एज पर, ये हमारे पास इसका फॉर्मेट है. अब हम यहां लिखते हैं डेबिट बैलेंस एज पर कैश बुक. डेबिट बैलेंस क्या है? प्लस का, ये प्लस का है, ये माइनस का है, ये माइनस है और ये प्लस. ओके, तो डेबिट बैलेंस एज पर कैश बुक कहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा? यहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा. ओके, अब आ जाते हैं हम पहला एलिमेंट, चेक इश्यूड. अब हमारे पास, हम ये ध्यान रखना हमारे पास है कौन, किसका बैलेंस. हमारे पास इस समय बैलेंस है किसका? कैश. तो हम चेंजेस किसमें करेंगे? पासबुक में चेंजेस नहीं करेंगे. हम किसमें चेंजेस करेंगे? कैशबुक में. पासबुक में तो वो ही कुछ होगा जो कैशबुक में हो चुका है, मतलब पासबुक में जो एंट्री हो गई हम उसको प्लस माइनस नहीं कर सकते. हम कैशबुक की एंट्रीज को प्लस माइनस कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास है क्या है? कैशबुक. और हम चेंजेस इसी के अंदर कर सकते हैं कैशबुक के अंदर. ओके, अब देखिए, चेक इशूड बट नॉट प्रेजेंटेड फॉर पेमेंट. अब चेक इशू किया हमने, मैंने एक चेक बनाया और वो मैंने दे दिया किसी को. ओके, तो जैसे मैंने चेक काट के किसी को दिया तो इसका मतलब मैंने अपनी जेब में से पैसे पे कर दिए हैं. मैंने अज्यूम कर लिया कि आई हैव मेड द पेमेंट. तो मैंने पेमेंट कर दी, तो यहाँ मैंने 5,000 का चेक इशू कर दिया. ओके, और जब मैंने चेक इशू कर दिया तो पासबुक में से माइनस हो जाना चाहिए 5,000 रुपये. ओके, बट वो क्या कह रहा है? बट नॉट प्रेजेंटेड फॉर पेमेंट. अभी तक वहाँ पेमेंट के लिए नहीं आया है. तो मतलब पासबुक में उसकी सिचुएशन क्या है? हेलो, यहाँ से अभी तक कोई चेंजेस नहीं हुए. ओके, तो अब हम चेंजेस किसमें कर सकते हैं? सिर्फ कैशबुक में. चेंजेस किसमें कर सकते हैं? कैशबुक में, क्योंकि हमारे पास क्या है? कैशबुक.
तो अब दोनों साइड नील होना चाहिए। हमने इस नील को लाने के लिए यहाँ क्या करेंगे 5000 प्लस कर देंगे, तो दोनों क्या हो जाएंगे कैंसिल हो जाएंगे और नील हो जाएगा। ओके सो चेक इश्योर बट नॉट प्रेजेंटेड फॉर पेमेंट कहाँ लिखा जाएगा प्लस साइड में, तो अमाउंट कहाँ लिख दी जाएगी। इसको खत्म करने के लिए हम क्या कर रहे हैं कहाँ लिख रहे हैं, यहाँ अमाउंट लिख देंगे तो ये आ जाएगा। ये है पहले एलिमेंट का ट्रीटमेंट। अब आ जाओ दूसरा एलिमेंट, चेक डिपॉजिटेड बट नॉट येट क्रेडिटेड। अब मेरे पास एक चेक आया कहीं से, और जैसे ही मेरे पास चेक आया तो मैंने उस अमाउंट को यहां पे लिख लिया अपने अकाउंट में कि 10,000 रुपए आ गए। ओके और मैंने उस चेक को बैंक में भेज दिया डिपॉजिट होने के लिए, मगर बैंक में अभी तक कोई क्रेडिट नहीं मिला। बैंक में अभी तक कोई क्रेडिट नहीं मिला मतलब हमारे अकाउंट में अभी तक कोई पैसा नहीं आया है बैंक में। ओके जब वहां नहीं आया पैसा तो दोनों साइड सेम होना चाहिए। चेंजेस हम कैश बुक में कर सकते हैं। ओके तो अब क्या करेंगे, हम 10,000 को यहाँ लिख देंगे एंड दिस इज हाउ द ट्रीटमेंट विल बी। सो चेक डिपॉजिट बट नॉट येट क्रेडिटेड कहाँ पे कर देंगे नेगेटिव। ठीक है जी, चेक हमने डिपॉजिट, हमारे पास एक चेक आया हमने उसे कैश बुक में डिपॉजिट कर लिया 10,000 रुपए का और पास बैंक में भेज दिया जमा होने के लिए, मगर बैंक में अभी तक जमा नहीं हुआ तो क्या है नील। तो अब दोनों साइड बराबर होनी चाहिए। चेंजेस किसमें कर सकते हैं कैश बुक में, तो 10,000 यहाँ पे हमने लिख दिया तो दोनों साइड क्या हो जाएगा नील। अब आ जाओ नेक्स्ट, बैंक चार्ज्ड इंटरेस्ट। ओके बैंक ने इंटरेस्ट चार्ज कर लिया 100। ओके जी तो आपके अकाउंट में से माइनस कर दिए। चेंजेस किसमें कर सकते हैं कैश बुक में, तो हम यहां पे क्या कर देंगे सौ रुपए के, तो यहां ठीक है जी। फिर एक एंट्री है बैंक अलाउड अस इंटरेस्ट। अब बैंक ने इंटरेस्ट अलाउ किया है, इंटरेस्ट अलाउ किया तो मतलब हमारे खाते में जमा करवाया। चेंजेस किसमें कर सकते हैं कैश बुक में, यहां क्या करेंगे बराबर हो गया। ओके तो बैंक ने इंटरेस्ट दिया पासबुक में आया था, अब कैश बुक में भी ऐड कर दिया। क्लियर। फिर है डायरेक्ट डिपॉजिट इनटू बैंक, डायरेक्ट डिपॉजिट इनटू, ठीक है जी तो बैंक में डायरेक्ट डिपॉजिट है कितना 1,000 रुपए। ओके अब चेंजेस किसमें कर सकते हैं कैश बुक में, ये हम कर देंगे तो यहाँ पे क्या है हम प्लस साइड में ऐड कर, ठीक है। फिर है डायरेक्ट पेमेंट एज पर स्टैंडिंग ऑर्डर्स। कोई बिजली का बिल देना है, इंश्योरेंस प्रीमियम का बिल देना है आपका, या व्हीकल इंश्योरेंस का प्रीमियम देना है, या आपके हाउस टैक्स देना है, या म्यूनसिपल टैक्स देना है, या कोई और टैक्सेस देने हैं उसके लिए हमने, या इलेक्ट्रिसिटी बिल या फ़ोन बिल देना, हमने क्या किया है बैंक को एक इंस्ट्रक्शन दे दिया कि इस तारीख को हमारा बिल ड्यू होता है और जैसे ही बिल ड्यू हो आप पेमेंट डायरेक्ट कर दो।
तो बैंक को आपने स्टैंडिंग ऑर्डर्स दे रखे थे और यहाँ से आपने पेमेंट कर दी, डायरेक्ट पेमेंट बाय द बैंक। अब चेंजेस इसमें है कैश बुक में, यहाँ लिख देंगे ओके। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट पेमेंट का यहाँ से ट्रांजेक्शन ओके जी। अब नेक्स्ट है हमारे पास इंटरेस्ट चार्ज, इंटरेस्ट चार्ज ऑन ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट आपने लिया था, मतलब आपने ज्यादा पैसा विड्रॉ कर लिया बैंक में से, तब उस पर बैंक ने इंटरेस्ट लिया है आपसे। मान लो बैंक ने आपसे 200 रुपए का इंटरेस्ट लिया ओके जी। मान लो आपसे बैंक ने 200 रुपए का इंटरेस्ट ले लिया ओके। तो यहां से तो आपके इंटरेस्ट लिया है, सॉरी 200 रुपए का इंटरेस्ट ले लिया आपसे बैंक ने ओवरड्राफ्ट का, माइनस हो गया। और वहां से माइनस हो गया, चेंजेस किसमें कर सकते हो, कैश बुक में। तो यहां से भी क्या करेंगे, 200 रुपए माइनस कर देंगे एंड इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट क्या होगा, माइनस ओके। फिर है आपके पास इंटरेस्ट एंड डिविडेंड कलेक्टेड बाय बैंक इन इंटरेस्ट एंड डिविडेंड ठीक है जी। हमारे बिहाफ पे बैंक ने इंटरेस्ट और डिविडेंड कलेक्ट कर लिया यहां पे, ₹4,000। अब चेंजेस किसमें कर सकते हैं, कैश बुक में। तो हम क्या करेंगे, 4,000 ऐड कर देंगे, तो मतलब ये कहाँ होगा, यहाँ ओके। फिर है अब देखो, चेक इशूड टू अ क्रेडिटर बट ओमिटेड टू बी इन कैश ओके। अब क्या किया, एक चेक इशू कर दिया था आपने ओके, ₹5,000 का, मगर कैश बुक में आपने नहीं रिकॉर्ड किया। मतलब यहां तो माइनस कर चुके हो, यहां माइनस नहीं दिखाया आपने, तो क्या करोगे, माइनस कर दोगे, क्या करोगे, माइनस कर दोगे। तो ये आप दिखाओगे, मतलब ये क्या होगा, ध्यान रखना, चेक इशूड बट नॉट प्रेजेंटेड फॉर पेमेंट का मतलब है कैश बुक में से माइनस कर चुके हो और बैंक में नहीं दिया है। चेक इशूड बट ओमिटेड टू बी रिकॉर्डेड इन द कैश बुक मतलब है कि बैंक पासबुक में से तो माइनस कर चुके हो पैसा, मगर कैश बुक में से माइनस नहीं किया, तो ये है। फिर क्या है, चेक डिपॉजिटेड
but not recorded in cash book. चेक को डिपॉजिट करा चुके हो कहां? पासबुक में पहुंच चुका है पैसा, पासबुक में पहुंच चुका है पैसा कितना? 10,000। ओके, मगर कैश बुक में नहीं रिकॉर्ड किया आपने। चेक डिपॉजिटेड बट नॉट, अभी आपने बैंक में तो आ गया और यहाँ नहीं आया, तो यहाँ दिखा दोगे और ये कहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा? So these are some of the conditions on the basis of which we are making or we are passing the transactions in the bank reconciliation statements. Okay, so bank reconciliation statement is तरीके से आपका एडजस्ट होगा। ये है प्लस एलिमेंट्स, ये है माइनस एलिमेंट्स। यहाँ पे देखो चेक इशू था, ये कहाँ से? कैश बुक से इशू हुआ था। यहाँ पे भी चेक इशू हुआ था, बट यहीं पे आपने गलती कहाँ की कि क्रेडिट कैश बुक में आपने रिकॉर्ड नहीं किया। यहाँ पे क्या है, चेक डिपॉजिट करा दिया था बट नॉट क्रेडिटेड, किस में? पासबुक में। और यहाँ क्या है, चेक डिपॉजिट बट नॉट रिकॉर्डेड इन दी कैश बुक, कैश बुक में जमा करना भूल गए, तो यहाँ अब जमा कर दो। कैश बुक में से माइनस करना भूल गए थे, क्योंकि चेंजेस किस में है? कैश बुक में, तो माइनस कर दो। सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू डू द क्वेश्चंस इन बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट। ओके, तो बेसिक हमारे पास क्या है कि हम बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट तब बनाते हैं जब कैश बुक और पासबुक में थोड़ी डिस्क्रिपेंसीज होती हैं, वो किसी में पहले ऐड हो गया और बाद में पता लगा, या बाद में पहले माइनस हो गया और बाद में पता लगा, तो उस बैलेंस को मेंटेन करने के लिए हम क्या बनाते हैं? बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट। ओके, इसमें हमारे पास चार तरह के बैलेंसेस दिए होंगे, फेवरेबल बैलेंस एज पर कैश बुक जिसे कहते हैं, पॉजिटिव बैलेंस। ओके, अनफेवरेबल मतलब नेगेटिव, इसको डेबिट बैलेंस कहते हैं और इसे क्रेडिट बैलेंस कहते हैं। कैश बुक का डेबिट बैलेंस ऑफ पासबुक है अनफेवरेबल, इसे नेगेटिव बैलेंस कहते हैं, और क्रेडिट बैलेंस ऑफ पासबुक होता है पॉजिटिव बैलेंस, इसे फेवरेबल कहते हैं। पासबुक हमारे पास नहीं होते हैं, बट हम उसे वर्चुअली अपने पास कंसिडर करके ये ट्रीटमेंट करते हैं। ओके, और पास कैश बुक का डेबिट साइड प्लस होता है, क्रेडिट साइड माइनस होता है। पासबुक का डेबिट साइड माइनस होता है और क्रेडिट साइड प्लस होता है। सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व द क्वेश्चंस। ओके, ये आपके सामने एक फॉर्मेट आ गया कि किस तरीके से ट्रीटमेंट किया जाएगा डिफरेंट एंट्रीज का, इसमें बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट्स में। नाउ लेट्स सॉल्व फर्स्ट इलस्ट्रेशन टू अंडरस्टैंड बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट। Okay, so the first illustration is there. Okay, तो ये डेबिट बैलेंस एज पर कैश बुक के क्वेश्चंस हैं और रफ वर्क यहाँ पे हम ट्रीट करेंगे। पीबी मतलब पासबुक है, सीबी मतलब कैश बुक है, ये डेबिट साइड है, ये डेबिट है, ये क्रेडिट है और ये ओके। ये आपके पास दिया हुआ है। पहली है ऑन 31 मार्च 2017 द बैंक बैलेंस एज पर राजेश चौहान कैश बुक।
बैंक बैलेंस एज पर कैश बुक बता रहा है, और बैंक बैलेंस मतलब बैलेंस ब्रॉट डाउन एज पर कैश बुक बता रहा है कितना है 17,280 डेबिट लिखा हुआ है उसमें। ओके, तो डेबिट बैलेंस एज पर कैश बुक है 17,280 रुपये। ओके जी, अब चेक 8400 का है, सेंट फॉर कलेक्शन हैव नॉट बीन क्लियर्ड बाय बैंक सो फॉर। तो चेक भेजा गया था बैंक में ओके कलेक्शन के लिए, मतलब अपने अकाउंट में क्रेडिट करवाने के लिए, मगर बैंक ने अभी तक उसको क्लियर नहीं किया, मतलब आपके अकाउंट में डिपॉजिट नहीं किया है। यहाँ तो आपने 8400 प्लस कर लिए थे, बट बैंक ने अभी तक आपको ट्रीटमेंट क्या दिया है, नील। ओके, तो क्या करोगे इसको बैलेंस करने के लिए, सो व्हाट यू विल डू इज 8400 का माइनस कर देंगे। सो चेक सेंट फॉर कलेक्शन ओके बट नॉट क्लियर्ड बाय बैंक, तो क्या करेंगे 8400 को माइनस। ठीक है जी, तो ये आपके पास पहला सिचुएशन आ गया। अब आ जाओ चेक इश्योर्ड बट नॉट येट प्रेजेंटेड फॉर पेमेंट। आपने क्या किया है, दूसरा एलिमेंट है चेक इश्योर्ड बट नॉट प्रेजेंटेड फॉर पेमेंट। ओके जी, तो चेक इशू हो गया आपका, कितने का चेक है 5600। ओके, बट आपने क्या किया है यहां, ओके सो व्हाट यू विल डू इज यू विल राइट 5600 बैक इन पॉजिटिव साइड, तो उससे क्या हो जाएगा, वो नील हो जाएगा, क्योंकि ये देखो ये कट जाएंगे तो नील हो जाएगा। ओके, तो ये आपके पास है। फाइन, ये है, आपने क्या किया था 5600 पहले माइनस कर दिया था, मगर पासबुक में आपने कुछ नहीं किया ट्रीटमेंट। ओके, तो आप क्या करोगे 5600 को वापस ऐड कर दोगे कैशबुक में, तो उससे क्या हो जाएगा, वो बराबर हो जाएगा। ओके, देन नेक्स्ट इज देयर इज अ डेबिट ऑफ 80 रुपीज इन द पासबुक फॉर बैंक चार्जेस बट नॉट रिकॉर्डेड इन द कैशबुक। अब क्या है, बैंक चार्जेस का 80 रुपीज का क्या है आपके पास डेबिट है किसमें, पासबुक। ओके, बट कैशबुक में अभी तक आपने कुछ नहीं किया है। नाउ व्हाट यू विल डू इज चेंजेस इसमें होने हैं, तो आप यहां से 80 रुपीज माइनस कर दीजिए। ओके, सो द बैलेंस दे विल बैलेंस ईच अदर, यहां क्या लिख देंगे, ठीक है जी, इस साइड में नेगेटिव साइड में। फिर है आपके पास बैंक हैज क्रेडिट 240 फॉर इंटरेस्ट इन पासबुक बट देयर वाज नॉट, बैंक ने क्या किया है, बैंक गिवन क्रेडिट ऑफ इंटरेस्ट, कितने का क्रेडिट दिया है बैंक ने 240। ओके, बट आपने अभी तक उसे कैशबुक में रिकॉर्ड नहीं किया है, तो अब क्या करेंगे, क्योंकि चेंजेस किसमें करने हैं, कैशबुक में, तो अब क्या करेंगे 240 यहाँ पे ऐड कर देंगे। ओके, सो द इंटरेस्ट क्रेडिट इज गिवन, 240 यहाँ पे ऐड कर देंगे। ठीक है जी,
फिर वो क्या कह रहा है, एक कस्टमर डिपॉजिटेड 2000 डायरेक्टली इनटू द बैंक बट दीज वर रिकॉर्डेड ओनली इन द पासबुक। तो एक कस्टमर है उसने डायरेक्ट डिपॉजिट दे दिया 2000 रुपए का। ओके जी, तो डायरेक्ट डिपॉजिट इनटू बैंक बाय कस्टमर, डायरेक्ट डिपॉजिट दे दिया, ठीक है जी। तो चेंजेस किसमें कर सकते हैं, कैश बुक में। यहाँ 2000 आ गए, यहाँ कुछ नहीं है, तो अब क्या करेंगे, 2000 को ऐड कर देंगे। ओके, सो हियर आल्सो ठीक है। देन देयर इज अकॉर्डिंग टू स्टैंडिंग ऑर्डर ऑफ राजेश चौहान बैंक हैज मेड फॉलोइंग पेमेंट्स, ठीक है जी। तो फॉलोइंग पेमेंट्स हैं बैंक की सेंडिंग इंस्ट्रक्शन, एज पर स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन कितने कितने पैसे देने थे, क्लब फीस के 500 और लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम के 2500, तो 3000 रुपए यहाँ से माइनस। ओके, जब 3000 यहाँ से माइनस हुए तो स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन थी तो आपने कहाँ से माइनस कर दिए, यहाँ से। सो हियर we are going to write, fine, our total देख लो, यहाँ है 17522, 24, 24840, 24920 और 25120। ओके, तो 14120 और 13720 और 13640। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्रेडिट बैलेंस एज पर पासबुक, क्रेडिट बैलेंस एज पर पासबुक, तो ये आपके पास आएगा। सो दिस इज हाउ वी हैव सॉल्व इलस्ट्रेशन 1 ऑफ बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट। ओके जी।